कितने सुंदर सुंदर कपड़े हैं। अरे यहाँ पे तो कुर्सी पे हमारा एक गुड्डा बैठा है। अरे गुड्डे के मुंह में क्या है? ओ गुड्डे तुम्हारे मुंह में क्या है? ये देखो बच्चों। अरे गुड्डे का कैप कहाँ है? अरे गुड्डे का कैप ये रहा। चलो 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 गुड्डे का कैप हम गुड्डे को उड़ा देते हैं। वाह वेरी गुड। ये देखो कितने सुंदर लग रहे हो तुम तीनों। अरे आप तीनों के बच्चे कहाँ चले गए हैं? आपके पास में तो आपका एक भी बच्चा दिखाई नहीं दे रहा। ओ नो नो नो, चलो बच्चों इनके हम बच्चों को ढूंढ के आते हैं। इनके बच्चे कहाँ चले गए? ओ वाह गुड्डे की कुर्सी भी बहुत बढ़िया है। चलो चलो इनके बच्चों को हम ढूंढ के आते हैं। इनके बच्चे कहाँ चले गए? चलो चलो चलो। ओ नो, ये रही देखो इनके सारे बच्चे। ओ इनके बड़े बड़े दोनों बच्चे ये रहे। ओ छोटे छोटे ये रहे। और ये कौन है? अरे वाह डोरेमोन। और क्या जोकर। अरे ये तो सारे कीचड़ में चल रहे हैं। ओ ये तो रो भी रही है आपस में। ओ नो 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 नो, तुम सब कीचड़ में चल रही हो। ये देखो कितने सारे कीचड़ से। ओ तुम कीचड़ से खेल रही हो। आज तो तुम्हारी मम्मी तुम्हें बहुत ज्यादा मारेंगी। ओ नो नो नो, चलो इनकी हेल्प करते हैं, नहीं तो इनकी मम्मी इनको बहुत ज्यादा मारेंगी। ये देखो सारे कीचड़ में चल रहे हो तुम। ओ कीचड़ भी कितना सारा है तुम्हारे साथ में। अरे तुम गिर गए हो। चलो तुमको हम सीधा कर देते हैं। चलो बच्चों इनके लिए हम हेल्प लेकर आते हैं। चलो चलो हम किसी की मदद करते हैं, लेकर आते हैं। अरे वाह, यहाँ पे तो देखो बड़ा वाला ट्रक। अरे ये ट्रक कितना बड़ा है ये देखो। चलो हम इस ट्रक की हेल्प से उन सारे गुड्डों को लेकर आएंगे इस ट्रक में बिठा के। चलो इस ट्रक में हम सारे गुड्डों को लेकर आएंगे, बच्चों को, फिर उनको नहलाएंगे। उनकी मम्मी उनको नहीं तो बहुत ज्यादा मारेंगी। चलो चलो हम ट्रक को लेकर चलते हैं। चलो ट्रक चलो चलो चलो। चलो वाह, हमारा ट्रक आ गया है। हमारे सारे गुड्डे गुड़िया ये रहे। और चलो हमारा ट्रक ये रहा। चलो हम अपने ट्रक में इन सबको भरते हैं। ओ नो नो नो, इस कीचड़ को यहाँ से हटाओ। चलो इस कीचड़ को हटा दो। चलो कीचड़ कीचड़ तुम जाओ अपने घर। वो कीचड़ को हमने उसके घर भेज दिया। चलो इन सारे गुड़िया गुड्डों को हम इस ट्रक के अंदर भरते हैं। चलो चलो ट्रक तुम मुड़ जाओ, बैक हो जाओ। वाह ये देखो हमारा ट्रक बैक होके मुड़ गया है। चलो हम पहले इस बड़े वाले गुड्डे को रखते हैं। वेरी गुड। चलो इसको रखते हैं। वाह कितने सुंदर लग रहे हो तुम ट्रक के अंदर। चलो तुमको हम पानी में नहीं लाएंगे। चलो चलो अब हम दूसरे वाले गुड्डे को रखते हैं, इस वाले को। चलो अब तुम्हारी बारी है। चलो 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 तुम भी चलो। वेरी गुड। चलो चलो। अरे ये क्या है? डोरेमोन। वो डोरेमोन तुम ढोल बजाते हो, तुम सारे कीचड़ में सने हुए हो। चलो डोरेमोन को भी रखते हैं। चलो हमारा डोरेमोन भी आ गया है। चलो चलो ये क्या? जोकर मामा। चलो जोकर मामा तुम भी चलो। चलो हम जोकर मामा को भी रखते हैं। वो जोकर मामा तुम यहाँ पे आ जाओ। चलो बच्चों चलो बच्चों। अरे ये तीनों रह गए हैं छोटे छोटे भाई। चलो तुम भी चलो, तुम्हें भी पानी में नहलाएंगे हम। चलो तुम भी ट्रक में बैठो। वेरी गुड। ये देखो चलो ये तुम्हारी बारी है, तुम भी बैठो बैठो बैठो। वेरी गुड। ये देखो ये भी बैठ गया। चलो चलो इसको भी बैठाते हैं। चलो तुम भी बैठो। ओ ये देखो इनके सारे बच्चे आ गए हमारे ट्रक के अंदर। चलो अब हम ट्रक को लेके चलते हैं। चलो ट्रक चलो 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 चलो। अरे वाह हमारा तो एक गुड्डा गिर गया है। चलो इसको हम रखते हैं गुड्डे को। चलो गुड्डे को हमने इसके अंदर रख दिया। चलो ट्रक चलो यहाँ से। चलो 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 चलो। अरे वाह यहाँ पे क्या निकला? अरे ये हमारा ट्रक। अरे यहाँ पे तो एक रोड है। ये देखो रोड कितना बड़ा रोड है। अरे ये रोड कहाँ जा रहा है? ओ नो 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 नो, कितना बड़ा रोड है। अरे वाह यहाँ पे तो एक टप है। और इस टप में तो देखो कितना सारा पानी भरा हुआ है। ये देखो वाह कितना पानी है। और ये टप में पानी भर रखा है। यहाँ पे रोड है। चलो हम एक काम करते हैं, अपने ट्रक को इस रोड से लेके चलते हैं और इसके अंदर सारे गुड़िया गुड्डों को हम गिराएंगे, फिर उनको इस पानी के अंदर हिलाएंगे, नहीं तो उनके मम्मी पापा उनको बहुत ज्यादा मारेंगे। चलो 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 ट्रक चलो। चलो ट्रक चलो चलो चलो। वो रोड पे चढ़ जाओ, चढ़ जाओ ट्रक। चलो ट्रक चढ़ गया हमारा। ओ नो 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 नो। ओ ये अरे वाह हमारा ट्रक तो पलट गया पानी के अंदर। ओ नो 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 नो, ये क्या हो गया? चलो चलो अब हम अपने ट्रक को निकालते हैं। और ये हमारा ट्रक तो सारा पानी के अंदर डूब गया। ये देखो वाह। चलो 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 हम अपने ट्रक को रोड से छोड़ देते हैं। ट्रक जाओ तुम यहाँ से। वाह देखो बच्चों हमारा ट्रक चला गया। चलो हम अपनी गुड़िया गुड्डों को सबको नहलाएंगे, नहीं तो इनके मम्मी पापा इनको बहुत ज्यादा मारेंगे। चलो चलो अरे बच्चों चलो इनको नहलाते हैं। और ये देखो चलो ये क्या निकला? अरे ये तो जोकर। वाह जोकर कितना अच्छा लग रहा है। चलो ये देखो बच्चों वाह जोकर। चलो जोकर तुम ढोल बजाओ। ये देखो चलो जोकर नहा के कितना सुंदर लग रहा है। चलो चलो इसको नहलाते हैं। ये क्या है? ये क्या है? अरे तुम भी नहाओ जल्दी जल्दी, तुम्हारी मम्मी तुमको बहुत ज्यादा मारेंगी। नहाओ नहाओ नहाओ। अरे वाह डोरेमोन। ये देखो बच्चों डोरेमोन। वो डोरेमोन नहाने के बाद में कितना सुंदर लग रहा है। चलो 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 इस गुड्डे को भी नहलाते हैं। अरे वाह ये गुड्डा देखो कितना सुंदर लग रहा है नहाने के बाद में। चलो गुड्डे तुम भी यहाँ पे लेट जाओ। वेरी गुड वेरी गुड। ओ नो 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 नो, ये क्या है? एक और गुड्डा। चलो इन सबको हम यहाँ पे नहला ले, नहीं तो इनके मम्मी पापा इनको बहुत ज्यादा मारेंगे। चलो तुम भी नहा ली, तुम भी यहाँ पे लेटो। वेरी गुड वेरी गुड। तुम 4 जने नहा ली हो। चलो चलो अरे इस मोटू को नहलाते हैं, मोटू उल्टा लेट रहे हैं। चलो मोटू तुम भी नहाओ जल्दी से। वाह वेरी गुड। ओ इस मोटू को यहाँ रखते हैं जोकर के बराबर में। वेरी गुड। चलो तुम यहाँ पे कितने अच्छे लग रहे हो, कितने सुंदर दिख रहे हो। चलो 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 अब इस वाले मोटू की बारी है। चलो मोटू जल्दी जल्दी नहाओ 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 नहाओ। तुम्हारे अंदर कितनी कीचड़ भरी पड़ी है। ओ नो नो नो, चलो हमारा ये मोटू भी नहा लिया। ओ ये देखो दोनों भैया नहा लिए, कितने सुंदर लग रहे हैं। चलो चलो पतलू तुम भी नहाओ नहाओ जल्दी से, नहाओ जल्दी से नहाओ। ओ ये देखो वाह हमारे तीनों पतलू नहा लिए। 1 2 3 4 5 6 7 हमारे 7 बच्चे नहा लिए हैं। चलो अब इनके लिए हम हेल्प लेकर आते हैं, किसी से ट्रक लेकर आते हैं, इनको ट्रक में लेकर चलेंगे बच्चों। चलो हम ट्रक लेने चलते हैं। चलो चलो चलो। ओ देखो ये रहा हमारा ट्रक। वो डंप ट्रक। चलो और इस ट्रक में तो रबड़ भी है। वो हमारा ये पहला वाला कितना सुंदर ट्रक, कितना बड़ा। चलो इस ट्रक को लेकर चलते हैं। चलो चलो ट्रक चलो चलो चलो। अरे वाह हमारा ट्रक तो आ गया हमारे बच्चों के पास में। चलो ट्रक तुम मुड़ जाओ, हम तुमको इनमें रखते हैं। चलो पहले हम रखेंगे डोरेमोन को। चलो डोरेमोन तुम भी बैठो इसके अंदर। वाह डोरेमोन बैठ गया। चलो जोकर को भी रखते हैं। जोकर तुम भी बैठो। वाह जोकर भी रख गया। ओ ये देखो कितने सुंदर लग रहे हैं जोकर। चलो मोटू तुम भी बैठो।
और मोटो को भी बैठा दिया हमने। चलो अरे हमारा छोटा वाला बेबी, छोटे वाले बेबी तुम भी बैठ जाओ, वेरी गुड। चलो चलो हम इस वाले बेबी को भी बैठाते हैं अपने, वेरी गुड तुम भी बैठो बेबी। ओ ये देखो कितने सुंदर लग रहे हो तुम इसके अंदर सारे। चलो ओ नो नो नो, ये वाला बेबी, अरे इसकी तो आंखें कितनी प्यारी हैं। चलो तुम यहाँ पे बैठो, बैठ जाओ। चलो मोटो तुम ले जाओ, वेरी गुड। चलो बच्चों हमारे सारे गुड्डे आ गए हैं ट्रक के अंदर। चलो अब हम अपने ट्रक लेके चलते हैं इनके घर को। चलो चलो ट्रक चलो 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 चलो। वाह वाह हम ट्रक को मुड़ा लेते हैं अपने। चलो ट्रक मुड़ जाओ जल्दी से। ये देखो ये हमारा ट्रक मुड़ गया है। चलो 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 ट्रक चलो। वाह वेरी गुड। अरे इनके मम्मी पापा ये रहे। चलो चलो। अरे ओ गुड़िया रानी तुम कैसे गिर गई हो? चलो तुम सीधी हो जाओ यहाँ पे। चलो सीधे खड़े रहो, सीधे सीधे खड़े हो जाओ। चलो बच्चों सीधे खड़ी हो गई गुड़िया रानी। चलो पहले हम डोरेमोन को उतारते हैं। डोरेमोन तुम उतरो। वो ये देखो डोरेमोन को गुड्डे के बराबर में रखते हैं। देखो कितना सुंदर लग रहा है डोरेमोन। चलो चलो हम जोकर को उतारते हैं। जोकर तुम भी यहाँ पे बैठो डोरेमोन के बराबर में। और जोकर भी देखो गुड्डे के साथ में कितना सुंदर लग रहा है। ओ नो नो नो, ये क्या है हमारा? ओ ये गुड्डा। चलो गुड्डे को तो यहाँ रखते हैं कान्हे परी के पास में। वाह कितने सुंदर लग रहे हैं। चलो चलो इस दूसरे वाले गुड्डे को भी उतारते हैं। चलो तुम भी यहाँ पे बैठो। वाह ये देखो कितनी सुंदर लग रही हैं तो ये तुम चारों पांचों। ओ नो नो, चलो इन बच्चों को भी उतारते हैं। चलो तुम भी यहाँ पे उतरो, वेरी गुड। चलो चलो बच्चों तुम भी बैठो। ओ नो नो नो, ये क्या है? अरे ये एक और छोटा बेबी। चलो छोटे बेबी को भी हमने उतारे। छोटा बेबी यहाँ बैठेगा। चलो बेबी तुम भी बैठ उतरो, वेरी गुड। देखो बच्चों ये सारे उतर गए हैं। चलो तुम आपस में यहीं बैठो, हम तुम्हारे लिए दावत का इंतजाम करते हैं, तुम खाना खाना। चलो अब ट्रक तुम अपने घर चले जाओ। चलो हम ट्रक को भेज देते हैं, ट्रक को मुड़ा लेते हैं। चलो ट्रक जाओ, तुम जाओ। चलो बच्चों हमारा ट्रक चला गया है। ये हमारे बेबी हैं। अब तुम कीचड़ में मत नहाना बिल्कुल ही बेबी। रानी परी तुम इन बच्चों का सबका ख्याल रखना। हमारी गुड़िया रानी भी इन छोटे छोटे बच्चों का ख्याल रखेगी। और जोकर तुम इन डोरेमोन का और जोकर का सबका ख्याल रखना मोटू। चलो इन्हें बच्चों को कभी तंग मत करना तुम बिल्कुल भी। इन्हें सारे बच्चों को खाना पानी पिला के सबको सुला दो। थैंक यू बच्चों, थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हमारी अगली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो।